क्या आपको भी ठंडा या गर्म लेने पे टीथ सेंसिटिविटी का कंप्लेन है? आइए जानते हैं इसके कुछ कारण। सबसे पहले तो किसी भी दांत में अगर छोटा सा भी क्रैक है या दांत फ्रैक्चर्ड है तो दिस कुड लीड टू सेंसिटिविटी। इसके अलावा जोर से ब्रश करने पे दांतों का इनामल वेयर आउट हो जाता है, जिसकी वजह से भी ठंडा गर्म तकलीफ देते हैं। अधिक अल्कोहल, सिट्रिक फ्रूट ड्रिंक्स लेने की वजह से या तो फिर गम रिसेशन जिसमें हमारे दांत का रूट एक्सपोज हो जाता है, इसकी वजह से भी तकलीफ हो सकती है। नाइट ग्राइंडिंग हैबिट जिसे ब्रक्सिज्म कहते हैं, ये भी एक कारण है। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।